इधर एक मंदिर भी है और ये शंकर भगवान का मंदिर है। और इसके इधर जो है पिकनिक के लिए कुछ जगह भी बनाए हुए हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों अभी सुबह के जो है 8:30 बज चुके हैं। तो मैं अभी सो के उठा हूँ। तो दोस्तों अभी का क्वेश्चन ऐसा है कि आज मौसम काफ़ी अच्छा कर रखा है। तो आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आज का मौसम कितना अच्छा है। आप लोगों को भी मैं दिखाता हूँ आज का मौसम दोस्तों, बाहर साइड ले जा कर के। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आज कितना सुहाना मौसम है। तो अभी मैं सो के उठा हूँ। और दोस्तों मैं कुछ लेट में आपसे मिलता हूँ नहा धोवा करके। हेलो दोस्तों, तो मैं अभी नहा धोवा कर रेडी हो चुका हूँ और अभी जो है क्या बोलते हैं मेरा नहा धोवा कर रेडी होने के बाद अभी भूख कस के लगे हैं। तो अभी हम लोग खाना खाएंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग जो है मार्केट साइड जाने वाले हैं आज। तो कुछ शॉपिंग भी करना है और ये रहा मेरा भाई, और हम लोग इसके साथ ही जाएंगे मार्केट से। तो आपको दिखाते हैं ब्लॉग में, आप लोग बने रहिए ब्लॉग में। तो फिर चलते हैं दोस्तों खाना खाने के लिए। तो दोस्तों ये रहा हमारा किचन। तो दोस्तों हम लोग खाना खाएंगे। और ये रही मेरी मम्मी। आज जो है मम्मी का व्रत है तो इसको ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। और मम्मी देखिए दोस्तों, आज मम्मी का व्रत है तो आज इसको ज़्यादा परेशान नहीं करना है। और इसके बाद हम लोग मार्केट से चलेंगे। दोस्तों यहाँ मम्मी जो है खाना निकालने के लिए, और अभी हम लोग खाना खाने के बाद मार्केट से चलेंगे। तो दोस्तों अब हम लोगों ने खाना खा लिया है और अब हम लोग मार्केट की ओर जाएंगे। और इसके लिए भी मम्मी हम लोग को लिस्ट विस्ट देगी। तो फिर हम लोग कुछ सामान पूजा का लेके आना है तो लेके आएंगे। तो दोस्तों अभी हम लोग घूमने के लिए जा रहे हैं। अभी हम लोग पापा की धंधो बाइक यहाँ पर खड़ी है तो इसी बाइक के साथ घूमने के लिए जाने वाले हैं के साथ धंधों में। तो दोस्तों मेरे घर से 2 किलोमीटर की दूरी पे लगभग एक जलप्रपात है दोस्तों, इसका नाम रजपुरी जलप्रपात है, बगीचे में पड़ता है। तो दोस्तों मैं उसे आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं राजपुरी जल वाटरफॉल के पास। और दोस्तों आप लोगों को मैं दिखाता हूं वाटरफॉल। तो आप लोग दोस्तों मेरे पीछे देख सकते हैं वाटरफॉल। ये दोस्तों ये है अपने बगीचे का वाटरफॉल और ये मेरे घर से लगभग 3 किलोमीटर की दूरी पे है दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग ये देख सकते हैं ये है अपना वाटरफॉल और काफ़ी ज़्यादा पानी दोस्तों इसके अंदर अभी।
और ये जो वाटरफॉल है दोस्तों बगीचे में ही है, आप लोग देख सकते हैं। और नीचे कुछ लोग जो है नहाते वहाने का भी काम कर रहे हैं। तो अभी हम लोग अपने घर वापस पहुंच चुके हैं। वाटरफॉल हम लोगों ने आपको एक्सप्लोर किया और हमको जो है मम्मी का कॉल आ गया था, तो हमको जल्दी जल्दी हमको घर आना पड़ गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये जो ब्लॉग था काफ़ी पसंद आया होगा। तो दोस्तों ऐसे ही ब्लॉग हम लोग कोशिश करेंगे और भी बनाते रहने की। तो दोस्तों हम लोगों को लाइक करें, सपोर्ट करें और सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले ही ब्लॉग में। ओके बाय।